बया बर्ड। बया छोटे गीत गाने वाले पक्षी हैं जो घास के मैदानों या खेतों में प्राय पानी के आसपास पाए जाते हैं। इन्हें सोन चिरैया भी कहा जाता है। नर और मादा दोनों गौरैया पक्षी से काफी मिलते जुलते हैं। ये अपने टोटी जैसे आकार के घोंसले बुनने के लिए जाने जाते हैं जो आमतौर पर पानी के ऊपर लटकते हैं। नर पक्षी अपनी मजबूत चोंच का उपयोग करके इस घोंसले को बनाता है। मादा पहले घोंसले का निरीक्षण करती है और फिर अंडे देती है।